वेलकम है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। आप लोगों में से जिसको भी टाइपिंग से डर लगता है ना, आज से आप लोग टाइपिंग से डरना भूल जाओगे। ये बात मैं आप लोगों से कह रहा हूँ। एक लड़का है जिसका नाम है सौरभ श्रीवास्तव। उसकी स्पीड घर पे जितनी आती थी उससे कहीं ज़्यादा स्पीड उसकी टाइपिंग सेंटर पे आई है। मैंने उस लड़के से बात किया है और मैं आपको सुनाने वाला हूँ कि उसने क्या कहा, वहाँ अपने आप को उसने कैसे मैनेज किया। यही सेम प्रोसेस अगर आप करते हैं तो आपकी टाइपिंग 100% निकल जाएगी। और हाँ, अगर आपकी स्पीड 20 भी है ना तब भी आपकी टाइपिंग निकलेगी। अगर आपकी स्पीड 15 है ना तब भी आपकी टाइपिंग निकलेगी। बस वीडियो को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट चीज़ बताया गया, अगर आप स्किप कर दोगे तो बहुत कुछ खो सकते हो। ठीक है, आइए सुनते हैं रिकॉर्डिंग को, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। हेलो। हेलो, हाँ बताइए। गौरव ऋषभ बात कर रहा हूँ मैं। हाँ हाँ सर, बताइए। कैसे हैं? बढ़िया है सर, आज ही टाइपिंग हुआ मेरा अभी। अच्छा ये लखनऊ के हैं, मैं हाँ। 3 से 8 किलोमीटर मेरा सेंटर था। अच्छा अच्छा। हाँ, तो स्पीड कितनी आ रही वहाँ पे आपकी? स्पीड सर मेरी जो इंग्लिश की आती थी 42, 36 से लेके 42 तक आती थी, है ना, ऑन एवरेज। फिर क्या हुआ, वहाँ पे मेरी 39 आई, वाह है ना। वाह। 40-42 तक मेरी मतलब चल रही थी। एक बार मेरी 36 तक डाउन हुई थी, फिर मेरी जब कंप्लीट हुई तो 39 पे खत्म हुई। और हिंदी की जो स्पीड मेरी घर पे आती थी वो मेरी 28 से लेके 34 तक आती थी। 35 भी पहुंची एक दो बार, पर इतनी ज्यादा नहीं पहुंची। वहां पे क्या था, अल्ट का यूज हो नहीं रहा था। जैसे एक वर्ड का क्रम, तो उसमें मैंने जब ऐसे जेड से रा लगाया तो उसमें रेड हो गया। अच्छा। फिर हमने अल्ट 216 लगाया तो उसमें ग्रीन हो गया। तो हमने कहा चलो ठीक है, ग्रीन से मतलब है, तो उसको मैंने हलत लगा के ठीक कर लिया, वो सही हो गया। और इसी तरह चीजें थी। अच्छा अच्छा, है ना। ये टॉपिक क्या थे, मतलब आज के जैसे कि टॉपिक वगैरह कुछ बता सकते हैं आप? टॉपिक सर इंडियन बैंकिंग के ऊपर था। अच्छा अच्छा। इंडियन बैंक के ऊपर था और हिंदी में आंख के ऊपर था। स्टोरी टाइप का था, वो कोई बहुत बड़ा नहीं। बस ये था बीच बीच में कॉमा वाले वर्ड थे, जैसे कौशल, करुणा, है ना। और जो एक ही टाइप के वर्ड होते हैं, कॉमा लगा लगा। तो जैसे जब आंख हम लिखेंगे तो आंख में जो चंद्रबिंदी जो लगती है ना ना ना, वो पता है क्या ये लोग करे हैं, वो लोग ऐसे जैसे माँ होता है, माँ के ऊपर चंद्रबिंदी होता है। हाँ। पर उसमें उन लोगों ने क्या किया, बिंदी से ही काम लगा दिया। मुझे भी ऐसा लग रहा था, मुझे भी एक लोगों ने बताया कि आंख से आया, तो मुझे ऐसा लगा कि हाँ ऐसा ही कुछ हुआ होगा। चलिए, अच्छी बात है ना। वो जानबूझ के ऐसा बना ही नहीं रहे कि हम लोग को कुछ यूज करो। तो आपकी बातें रिकॉर्ड हो रही हैं, तो आप और लोगों से कैसे मोटिवेट उनको करना चाहते हैं? जैसे आप स्पीड यहाँ घर से वहाँ स्पीड आपकी ज्यादा आई, तो कैसे लोगों को मोटिवेट कर सकते हैं आप? स्पीड ज्यादा आने का कोई चक्कर नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपको बताया माइंड का खेल है। आपकी अगर 25 स्पीड अगर आ रही है घर पे, तो आपकी वहां पे 27 से 29 तक स्पीड आ जाएगी। क्यों आ जाएगी? उसका ये रीजन है, जो हम लोग टाइपिंग करते हैं उस पर अल्ट का बहुत बार यूज आता रहता है, चाहे इंडिया टाइपिंग हो, मेरी टाइपिंग हो, बहुत। पर वहां पे क्या इतना इतना आसान है। पर वहां मेरे बगल वाले एक लड़की थी, वो बेचारी काफी, उसके 23 वर्ड पर मिनट आए। फिर वो हिंदी का देने का मन नहीं रहा, छटपटा के बहुत डिमोटिवेटेड हो गई। फिर क्या हुआ, हमारे बगल वाला एक लड़का था, वो इतना हड़बड़ा के उसका हाथ कांपने लगा था। तो फिर क्या हुआ, उसका भी टाइपिंग गड़बड़ा गया, उसका 28 इंग्लिश की आई, कुछ लोग की 55 आई, 40 आई, 42 आई। टाइप करने वाले बहुत हैं। टाइपिंग आपको आती है, आप बस इतना काम रहे, कूल माइंड रहे। आप ये सोचिए घर में टाइप कर रहे हैं आप, और आपको सिर्फ ये देखना है कि हमको 5 मिनट खाली बिताने हैं। और स्पीड आपकी 30 अगर चल रही है, हिंदी की अगर 30 चल रही है, तो बस उसको कंटेन रखने की कोशिश करना है कि हमने इतनी स्पीड बरकरार रखनी, हमें 55 नहीं पहुंचना है। 55 पहुंचाने के चक्कर में, 40 पहुंचाने के चक्कर में आप जल्दी टाइप करेंगे। अगर आपने 3-4 बार बैक स्पेस यूज किया, घर में क्या होता है, अगर बैक स्पेस हमने यूज किया तो उसमें ये रहता है कि यार चलो ठीक है, नॉर्मली फील होता है बैक स्पेस। पर वहां पे बैक स्पेस यूज करने का नेगेटिविटी ये पड़ती है, आपको लगेगा कि मेरे साथ क्या हो रहा है, ये गलत क्यों हो रहा है मेरे साथ। मतलब बहुत ज्यादा बैक स्पेस हमारे जैसे ऐसा लगता है कि यार लग रहा है मैं बहुत ज्यादा गलत कर रहा हूँ। हाँ, गलत मेरी कम हो जाएगी, माइंड हिल रहा है। हाँ, स्पीड कम हो जाएगी, नहीं मैं 5 मिनट की रेस से बाहर ना हो जाऊँ। कभी कभी ये फील हो, पता है मेरी एक बार स्पीड 23 की हो गई थी हिंदी की। तो हम डरे, फिर हमने धीरे धीरे बढ़ाया, काफी नहीं, बस हम बढ़ाते रहे, बहुत आसानी से काम किए। तब मेरी स्पीड अगर मेरा 30-32 आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ नहीं करना, घबराना नहीं है, मैटर इजी है, खाली बहुत काम रहना है, लेकिन प्रोसेस बड़ा लंबा है। 12 बजे
प्रोसेस तो है, देखो यही प्रोसेस अच्छा होता है, लंबा है, क्योंकि अगर घुसते ही एग्जामिनेशन सेंटर पे आपको कंप्यूटर के सामने बिठा दिया जाएगा तो आप वैसे ही डर जाएंगे। कम से कम ये प्रोसेस इतना अच्छा है कि एक बार जा करके बायोमेट्रिक करा लो, फिर अदर रूम्स में जा करके बैठ करके बैठा ले जाए। हाँ, तो मतलब कम से कम 6 रूम में बिठा के अलग अलग लड़कों से बात करने का एक मौका मिलता है, अपने आप को काम करने का एक अच्छा सा मौका मिल जाता है कि हाँ अपने आप को कूल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या करते हैं लड़के, मतलब सिर्फ सोच के ही यही जाते हैं कि नहीं निकलेगी मेरी। अरे बिल्कुल नहीं, हम तो ये कहते हैं सर जिसकी 22 और 20 स्पीड आ रही है हिंदी की, वो एकदम अपने आप को कंफर्म समझे, अपने आप को किसी से पीछे ना समझे। कुछ लोग के 49 नंबर है, टाइपिंग नहीं जा रहा है, 20 आ रही है, 16 आ रही है, हम कह रहे हैं अगर 16 आ रही है तब भी आप जाएं, हो सकता है आपकी निकल जाए। बहुत सारे लोग परेशान हो रहे हैं, बता रहे हैं कि सर मेरी स्पीड 23 हो रही है, मैं टाइपिंग देने नहीं जाऊंगा। 3 फोन मेरे पास है, मेरी स्पीड 23 है, मैं टाइपिंग देने। मैं कहा भाई आपकी स्पीड अगर एक भी है ना, आप टाइपिंग देने जाओ, नहीं निकलेगी, नहीं 15 भी स्पीड है अगर हाँ, जी जी बिल्कुल, एक अलग सा एक्सपीरियंस तो मिलेगा तुमको वहां पर जाकर के। हो सकता है नेक्स्ट टाइम किसी और अच्छे लेवल पे जाकर के आपकी एग्जाम निकले और उसका टाइपिंग टेस्ट हो, तो आपको फिर दिक्कत तो नहीं होगी। जूनियर असिस्टेंट ना निकला, कम से कम एक अदर एग्जाम्स तो निकल सकता है, एक नया एक्सपीरियंस फील करोगे। होता है सर, बहुत जिनका हुआ उनको भी हुआ, जिनको नहीं हुआ उनका भी एक्सपीरियंस हुआ है ये। बाकी और अगर आप हमसे कुछ मतलब पूछना चाहें? बस बाकी यही सब चीजें थी, नॉर्मल सारी चीजें कि अल्ट का यूज हो नहीं रहा है, बैक स्पेस हो ही रहे होंगे सारे। अल्ट का यूज उसमें यूज नहीं हो रहा है, और जो मेरी टाइपिंग वाला वो है साइट है उसी का एकदम डिट्टो है, क्योंकि मेरी टाइपिंग में जैसे एक वर्ड आप लिखते हैं स्पेस देते हैं तो वो वर्ड गायब हो जाता है, और अगर उसको आप दोबारा सही करना चाहते तो अगर बैक स्पेस करेंगे तो वो जो वर्ड है वापस से दिखाई देने लगता है। तो मतलब एक चीज ये पूछना था कि जैसे जो चीज आप टाइप कर रहे हैं, जैसे मान लो कि आपको टाइप करना है इंडिया, तो INDI, आई की जगह आपने अगर ए लिख दिया तो वो पर्टिकुलर वर्ड अल्फाबेट से रेड होगा या फिर पूरा? जी पर्टिकुलर रेड होगा, उसको आप ग्रीन कर लीजिए। ओके, ठीक है। और पता है अगर इंडिया का आई आपने अगर गलत कर दिया और उसके बाद आगे आप बढ़ गए, जैसे इंडिया इज आ गया तो आप जैसे इस पे आ गए और इंडिया का सिर्फ आई आपने गलत किया तो वो इंडिया पूरा रेड दिखाएगा। ये एक मेन पॉइंट है सर। तो फिर इसको बैक आकर के सही भी कर सकते हैं, उसको बैक आके जैसे बैक स्पेस करेंगे तो वापस इंडिया वाला लेटर आपको दिखाई देगा, वरना इंडिया गायब हो जाएगा, पिछले वर्ड गायब होते जा रहे थे। अच्छा, चलिए अच्छी बात है, दोनों आपको कांग्रेचुलेशंस आपको। थैंक यू सर। आपके और दोनों टाइपिंग के बीच में आप बता दीजिए सबसे पहले फिर। हाँ, दोनों टाइपिंग के बीच में सर 2 मिनट का अंतर होता है, वो भी अगर आप 2.5 मिनट का चाहें तब भी हो जाता है, क्योंकि इसमें जैसे वेबसाइट है ना, जैसे ही पहले लेटर टाइप करोगे तभी स्टार्ट होगा, तो कोई ऐसा इशू नहीं है। अपने को काबिल समझना है, सबसे बड़ी ताकत यही है, और घबराना नहीं है। 55 निकाल रहा है कोई मतलब नहीं है उसका, यही तो लोगों की प्रॉब्लम है। अभी पता है ये लोग मेरे से सिर्फ इतना एक चीज पूछ रहे हैं कि सर ये बता दीजिए कट ऑफ कितनी जाएगी। मैं कह रहा कि आप टाइपिंग निकाल के आ जाओ, जब टाइपिंग कंप्लीट हो जाएगी। जी 80% लोग जा रहे हैं अटेंडेंस में, 80 में 70, देखिए 80 का 70% लोग 65 से 60 से 70 क्वालिफाई कर रहे हैं, मतलब 8 संग 48, 4000 बच्चा पास हो जाएगा टाइपिंग में कम से कम। और उसके बाद उसमें ट्रिपल में घट जाएंगे, कुछ इंटरमीडिएट वो क्या कहते हैं ग्रेजुएशन नहीं उसमें घट जाएंगे, है ना, कुछ लोग को वो गड़बड़ है, बाद का सर्टिफिकेट है जो भी है। तो ओवरऑल कटाव जितना अभी कितना 42 और प्लस 28 मिला के 74-75 के बीच में रहेगा। हाँ, वही बहुत सारे लोग परेशान हो रहे थे। अब लास्ट चीज आप ये बता दीजिए, कुछ फायदा हुआ था आपको मेरी वीडियो से? आपको लगा कि कुछ सही सच बताया था मैंने आप लोगों को? रिव्यू भी आपके सारे अच्छे थे, और जैसा आपने बताया था कि बिल्कुल पैनिक नहीं होना है, अल्ट का नहीं आ रहा है, वैसे ही आया था। और ये क्या कहते हैं मेरी टाइपिंग आपने बताया था, तो उससे भी काफी सजेशन मिला हम लोग को। अभी लास्ट के 2 दिन हमने मेरी टाइपिंग पे किया था, बाकी हम इंडिया वाला और टाइपिंग करके कई सारी टाइपिंग बाबा पे भी किए थे। चलिए ठीक है, कांग्रेचुलेशंस आपको। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच सर। आपका वीडियो भी बहुत अच्छा, और बाकी हमने सब्सक्राइब भी काफी बढ़वा दी। ठीक है सर, शेयर वगैरह किया था। ओके सर, ओके। तो आप लोगों ने सुना
उस लड़के ने कैसे अपने आप को वहाँ पर मैनेज किया, अपने आप को कांपने नहीं दिया, अपने आप को सिर्फ एक नया एक्सपीरियंस वहाँ पर दिया कि हाँ अगर मैं यहाँ पर आया हूँ तो अगर टाइपिंग निकल गई तो ठीक है, नहीं निकली तो कोई बात नहीं। स्पीड उसकी बीच में 23 हो गई थी बट फिर भी वो रुका नहीं, बिल्कुल अपने आप को शांत रखा और आखिरकार में उसकी स्पीड काफ़ी अच्छी आई और टाइपिंग उसकी निकल गई। तो आप लोग को भी इतना परेशान नहीं होना है कि पता नहीं मेरी टाइपिंग निकलेगी कि नहीं निकलेगी। लोगों की स्पीड 50 आ रहे हैं, 60 आ रहे हैं, इतना घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आपकी स्पीड जितनी भी आ रही है आप परफेक्ट हैं। थोड़ी सी अगर आपके पास अभी टाइम है तो आप और हल्के सा मेहनत कर लें, अपनी एक्यूरेसी बढ़ा लें, स्पीड बढ़ा लें, अपने आप को बैठने का तरीका बढ़ा लें, उंगली को सेट कर लें। आपके पास अभी भी मौका है काफ़ी अच्छा। लेकिन जिसके पास मौका नहीं है आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। टाइपिंग निकलेगी तो निकलेगी यार, नहीं निकलेगी एक नया एक्सपीरियंस तो मिलेगा आपको ना कि हाँ चलो ठीक है टाइपिंग देकर क्या है, हो सकता है इससे बड़ा एग्जाम कोई आप निकाल के आओ, उसके बाद उसमें भी टाइपिंग हो तो आपको फिर एक गट्स रहेगा आपके अंदर, कह रहे यार कोई दिक्कत नहीं है ना, वहाँ पर टाइपिंग तो मैं एक बार दे के आ गया हूँ, मुझे पता है वहाँ पर क्या सब कुछ होता है, मुझे किसी से पूछने सुनने की ज़रूरत नहीं है। तो एक नया एक्सपीरियंस लेने से जाना है, बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना, अपने आप को कपाना नहीं है कि अरे नहीं निकलेगी। ज़िंदगी ख़त्म नहीं हो गई है आपकी, एक जूनियर असिस्टेंट नहीं बन जाओगे तो इसका मतलब ये नहीं कि ज़िंदगी आपकी ख़त्म हो गई है ना। आपको अभी बहुत कुछ लाइफ में करना है, ऐसा नहीं कि जूनियर असिस्टेंट आपकी ज़िंदगी का सबसे आखिरी मकसद है, नहीं। अभी बहुत ज़्यादा आपको कुछ ना कुछ जीवन लाइफ में आपने करना है, तो इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है कि नहीं निकलेगी। अरे नहीं निकलेगी, नहीं निकलेगी, एक नया एक्सपीरियंस तो गेन करोगे कि नहीं करोगे अपने आप से। तो ये तो पूछ के देखो कि हाँ एक मुझे कुछ पता चले, किसी को मैं बता सकता हूँ, है ना, किसी को तो आप बता सकते हो कि यार वहाँ पर कैसा माहौल होता है। जैसे मैं बता रहा हूँ, मुझे एक नया एक्सपीरियंस मिला तो मैं आप लोग के लिए वीडियोज़ बना रहा हूँ, है ना। आप लोग भी काम कर सकते हो, दूसरों को बता सकते हो। तो एक नया एक्सपीरियंस लेने के लिए तो जा सकते हो टाइपिंग देने। तो ये चीज़ अपने दिमाग में बिठा लो और बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है यार कि टाइपिंग निकलेगी नहीं निकलेगी। अरे नहीं निकलेगी, नहीं निकलेगी, बार बार कह रहा हूँ एक चीज़ को, क्यों परेशान होते हो। ठीक है, कोई दिक्कत होता है कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, टेलीग्राम पे आके मुझसे बात कर लेना, नंबर आप सबको मेरे पास है, आप लोग मुझसे बातें कर सकते हो, कोई दिक्कत हो बता देना। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये आपका थोड़ा सा आपका दिमाग यहाँ से हल्का सा अच्छा ज़रूर हुआ होगा। तो वीडियो को करिएगा लाइक और चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, ठीक है, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ आपको आई होप कि टाइपिंग से रिलेटेड पूरे यूट्यूब पर कहीं पर नहीं मिलने वाली है। तो इसके लिए तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब तो बनता ही है। ठीक है, थैंक यू सो मच।